Good morning, Afif Sayed. Good morning, sir. Okay, I am audible. Barabar awaaz aa rahi hai? Yes, sir. Okay, so here there are 6 students so far have come. Okay, dhire dhire number badh raha hai. Slowly and steadily. So we were doing kinetic theory of gases and radiation. All right. Last time, I told you what is first of all radiation. What are the properties of thermal radiation? Remember how many properties we have discussed? Ritika Prasad, kitni property discussed ki humne? How many total properties discussed? Hello. Anyone? Any one of you? How many properties we have discussed? 6. There were 6 properties discussed. After 6 properties, we have defined 3 quantities: A, R, and T. Ka formula kya tha? What upon what is A? Any one of you can tell me? A ka formula kya tha? Akele A ka. What upon what? QA upon Q. That's right. It is nothing but QA upon Q. This was QR upon Q. And this was QT upon Q. And then we proved. Kulan, what is A plus R plus T equal to? Kulan Qureshi. She has come or not? Hello, Gupta. What is A plus R plus T equal to? Kya prove kiya tha humne equal to? Murtaja. What was yes, A plus sir. R plus T equal to? So one. That's right. Bahut acche bacche. Very nice. Then we have discussed 2 types of body: diathermalis and athermalis. Diathermalis mein T ka value kya tha? और इसमें व्हाट वाज ए प्लस आर का वैल्यू इसमें टी का वैल्यू क्या था डायथर्मल्स में 1 दैट्स राइट और इसमें ए प्लस आर इक्वल टू जी क्या था 1 दैट्स राइट हु वाज दैट किसकी आवाज थी वो सर वैष्णवी टू गुड वेरी गुड आई लव द वे यू आंसर बस ऐसे आंसर देते रहो इसके बाद हम करेंगे अबे ना मुझे एक बात बताओ जब हम गर्मी की छुट्टियों में गर्मी when there is very hot sun outside do elderly people advise us to wear black cloth or white cloth any one of you can tell me white. क्या बोलते काला कपड़ा sir, white what is the reason of not wearing black sir black sir because black absorbs sir that's right very good बहुत अच्छा Now, based on this idea, we'll understand a body which is called perfectly black body. Perfectly black body. Usko hum log bolenge PBB. P.B.B. Perfectly black body. Remember, suppose it's body. Uske upar agar suppose 500 joule heat hai. और वो अगर 500 का 500 अब्सॉर्ब कर रहे हुए तो ऐसे बॉडी को बोलते हैं मतलब Q is 500 and QA is also 500 amount of heat it absorbed then such a body is said to be perfectly black body so perfectly black body is a body which absorbs all the radiant heat incident upon it खाली इतना बोलो कि तो भी चलेगा मैंने थोड़ा in all ranges of wavelength and reflects or transmits none ऐसा मैंने लिखा है लेकिन अगर आप इतना लिखोगे ना परफेक्टली ब्लैक बॉडी इज अ बॉडी व्हिच अब्सॉर्ब्स ऑल द रेडिएंट हीट इंसिडेंट अपॉन इट इतना बोलोगे तो चलेगा ओके कौन बताएगा मुझे आंसर भार्गेश बोलो व्हाट इज अ परफेक्टली ब्लैक बॉडी अपने ओन वर्ड्स में बोलो यस सर परफेक्टली ब्लैक बॉडी इज द बॉडी व्हिच अब्सॉर्ब्स ऑल द रेडिएंट हीट एंड
बस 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 इंसिडेंट ऑन इट, इंसिडेंट उसके ऊपर आनी चाहिए तो सब एब्जॉर्ब कर लेगी. ऑलराइट. अच्छा आप मुझे बताओ व्हाट इज द रिलेशन ऑफ क्यू ए एंड क्यू फॉर अ पीबीबी. फॉर अ पीबीबी व्हाट इज द फॉर्मूला, व्हाट इज द रिलेशन बिटवीन क्यू ए एंड क्यू. क्यू ए क्यू से ज्यादा होता है, कम होता है कि इक्वल होता है, क्या है रिलेशन? इक्वल. इक्वल. एंड व्हाट इज छोटा ए का फॉर्मूला, छोटा ए का फॉर्मूला क्या है? व्हाट अपॉन व्हाट? क्यू ए अपॉन क्यू. दैट इज राइट, क्यू ए अपॉन क्यू. देयरफॉर फॉर अ पीबीबी, फॉर अ पीबीबी व्हाट इज ए इक्वल टू? एनीबडी, एनीबडी? क्यू ए अपॉन क्यू. बट क्यू ए एंड क्यू आर इक्वल फॉर अ पीबीबी, तो ए का आंसर क्या होगा? बोलती रहो प्लीज, एक भी जन बोलेगा तो मेरे को लगेगा पूरी क्लास को आया, और जिसको नहीं आया क्वेश्चन पूछो मेरे को. एंड देयरफॉर आर एंड टी इक्वल टू जीरो. फिर है ना क्या हुआ, साइंटिस्ट लोग निकल पड़े परफेक्टली डेड बॉडी ढूंढने वर्ल्ड में, यू नो काली काली जितनी काले का कोयला ये वो सब ढूंढा, सब ढूंढा, लेकिन वो लोग को कोई बॉडी में 100% एब्जॉर्प्शन मिलता ही नहीं था. 500 जूल है तो 500 जूल एब्जॉर्ब करने वाली कोई बॉडी नहीं मिली. हाँ दो सब्सटेंस उनको रास्ते में मिले, एक का नाम था लैम्प ब्लैक और दूसरे का नाम था प्लेटिनम ब्लैक. अभी क्या होता है ये डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, इनके खाली नाम ध्यान में रखना. दीज टू सब्सटेंसेस वर द मैक्सिमम एब्जॉर्बर ऑफ ऑल, दे वर एबल टू एब्जॉर्ब 98% ऑफ द रेडियंट हीट. एक्चुअली इन रियलिटी 98% ही करते थे, लेकिन हम लोग इसको मान लेते हैं परफेक्टली ब्लैक बॉडी. इसको मान लेते हैं कौन सी दो बॉडीज, लैम्प ब्लैक एंड प्लेटिनम ब्लैक are considered as perfectly black body because they are the available surfaces on the earth which absorbs maximum kitna percent 98%. isi beech kya hua, ekda main wapas repeat kar deta hu, a perfectly black body is a body which absorbs all the radiant heat incident upon it. all right therefore for a perfectly black body qa and qr equal. what is qa matlab, qa matlab kya hoga ohm, QA मतलब क्या, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ QA? ओम मिस्त्री हीट ऑब्जर्व. व्हाट इज QA मींस? हीट ऑब्जर्व. दैट इज राइट, दैट इज राइट. बहुत अच्छा. ऑलराइट बट फॉर अ परफेक्ट हीट ऑब्जर्व इज इक्वल टू हीट इंसिडेंट. A का फॉर्मूला इज QA अपॉन Q, but Q and Q are equal, so Q becomes Q upon Q, therefore equal to 1. But A plus R plus T equal to 1, उसमें से A अकेला 1 हो गया, तो R and T has to be 0. Lamp black and platinum black are two substances which are perfectly black. Now, अब समझो, एक था मानुष, there was a person, there was a scientist, there was a fairy wala. फेरी लगाता था और उसका नाम था फेरी, उसका नाम था फेरी. उसने परफेक्टली ब्लैक बॉडी बनाई थी, उसको बोलते हैं फेरी परफेक्टली ब्लैक बॉडी. फेरी वाला एग्जाम में लिखना, उसका नाम फेरी था. इंग्लिश में फेरी थोड़ी बोलते होंगे उसको. ओके सो फेरी परफेक्टली ब्लैक बॉडी. आखिर उसने किया क्या कि वो 100% एब्जॉर्ब करती थी. लेट अस अंडरस्टैंड उसने क्या स्टाइल है उसकी. अंडरस्टैंड ना, अपना डायग्राम मैंने ऑलरेडी भेज दिया है आपको, ऐसा डायग्राम बनाना है. व्हाट ही डिड इज ही टुक अ डबल वॉल्ड हॉलो मेटल स्फीयर, ये इनर वॉल और ये आउटर वॉल. डबल वॉल्ड हॉलो, सर्कल नहीं है, स्फीयर है, ट्यूम और उसके बाद ट्यूम. द स्पेस बिटवीन द टू वॉल्स ही इवैक्यूएटेड, देन इनर मोस्ट सर्फेस इज कोटेड विद लैम्प ब्लैक. अंदर की जो सर्फेस थी ना उसको लैम्प ब्लैक से कोट किया, लैम्प ब्लैक से उसको कोट किया गया. ये कोटिंग लैम्प ब्लैक से कोटिंग.
ऑल राइट, ये रही कोटिंग आपके सामने, किसकी कोटिंग है ये, लैम्ब्रेट की। इसके यहाँ पे उसने टाइनी अपर्चर बनाया, एक पतला सा अपर्चर यहाँ से कोई, और अपर्चर के ठीक सामने उसने बनाया कोनिकल प्रोजेक्शन। क्या बनाया, कोनिकल प्रोजेक्शन। क्यों बनाया, यू विल अंडरस्टैंड, आई विल टेल यू। और इस कोनिकल प्रोजेक्शन के ऊपर भी यह है काला काला, क्या नाम इसका, कोटिंग जो लगाई उसका, इसका नाम क्या, उसको यहाँ से एंट्री कराते हैं, यहाँ पे हीट है, यहाँ पे कितना परसेंट एब्जॉर्ब करेगा, 98%, बचेगा कितना, 2% सपोज यहाँ से यहाँ, तो यहाँ पे 2% के 98% फिर यहाँ पे आया, उसका बचा हुएगा 98%, उसके बचे हुएगा 98%, उसके बचे हुए, और इस तरह से आफ्टर अ फ्यू रिफ्लेक्शन एंटायर हीट गेट एब्जॉर्ब्ड। सो इट इज बेस्ड ऑन द आइडिया ऑफ 98% एट द टाइम एंड रिफ्लेक्शन के टाइम पे जो भी बचा, फॉर एग्जाम्पल 100 जूल आया, 98 जूल एब्जॉर्ब हो गया, बचा कितना, 2 जूल यहाँ से यहाँ पहुंचे, 2 जूल का 98%, 1.96 मतलब 0.04 जूल का 98%, फिर उसका बचा हुआ, उसका बचा हुआ ऐसे करते हुए पूरी की पूरी हीट इधर एब्जॉर्ब कर ली जाती है, बिल्कुल बाहर जाने नहीं देते, इसलिए इसको बोलते हैं फेरिस परफेक्टली ब्लैक बॉडी। एग्जाम में क्या करने का, डायग्राम बहुत सुंदर बनाने का और अपने ओन वर्ड में लिखते जाने का, एग्जामिनर का ध्यान डायग्राम पे जाएगा, वहां भेगा और सब नामकरण करने का, फेरिस परफेक्टली ब्लैक बॉडी, डबल वर्ल्ड हॉलो मेटल स्फीयर, ऑल राइट, देन दिस इज लैम्ब ब्लैक, दिस इज कोनिकल, हाँ कोनिकल प्रेडिक्शन क्यों, आखिर कोनिकल प्रेडिक्शन क्यों, यू नो कोनिकल प्रेडिक्शन ना होता, यू डोंट अंडरस्टैंड, अगर कोनिकल प्रेडिक्शन ना होता तो ये वाली लाइन होती, ये वाली लाइन होती तो ये यहाँ से यहाँ आता, यहाँ पे टकराता, यहाँ पे कितना परसेंट एब्जॉर्ब होता, 98%, बच्चा हुआ 2% वापस पतली गली से निकल जाता, तो जिस पतली गली से आया उसी पतली गली से 98% एब्जॉर्ब होने के बाद 2% निकल जाता। तो ये बॉडी कोनिकल प्रेडिक्शन व्हाट इट डज, यू नो इट अवॉइड्स बैकवर्ड रिफ्लेक्शन ऑफ हीट, इसलिए इट एंश्योर्स दैट इट डजंट गो इन द सेम डायरेक्शन, किसी और डायरेक्शन में जाए। तो पर्पस ऑफ कोनिकल प्रेडिक्शन इज टू प्रिवेंट बैकवर्ड रिफ्लेक्शन ऑफ इंसिडेंट हीट, इज दैट क्लियर। Conan Qureshi, are you there? Conan, good morning, are you there? Conan Qureshi? Yes. अरे है कि नहीं है? Conan, कौन सी बॉडी हमने डिस्कस की अभी अभी? Conan? अरे Conan, are you there or no? कुछ फायदा नहीं है क्लासेस ज्वाइन करने का, मतलब ये नहीं कि यू विल स्कोर, यू हैव टू बी अलर्ट, यू हैव टू बी अटेंटिव, यू हैव टू कीप ऑन डूइंग वर्क, यू हैव टू आंसर। सेकंड बॉडी क्या, कौन सी बॉडी एब्जॉर्ब है, कौन सी बॉडी हमने डिस्कस की अभी अभी, बोलो कौन है, फेरिस परफेक्ट ब्लैक बॉडी, किसकी, नेम ऑफ द साइंटिस्ट, फेरिस परफेक्ट ब्लैक बॉडी, क्या नाम, नेम रिपीट अगेन, चलो इसके बाद वी अंडरस्टैंड सम टर्म्स, क्वेश्चन लिखो, जो मैंने नोट भेजी है ना उसके हिसाब से ऐसा लिखो, एक्सप्लेन द टर्म्स, टाइटल लिखो एक्सप्लेन द टर्म्स, ये जगह छोड़ो परफेक्टली ब्लैक बॉडी वाली के लिए, जगह छोड़ो उतना, और उसके बाद में लिखो एक्सप्लेन द टर्म्स, नंबर वन, एमिसिव पावर, नंबर टू, emissive power
of a perfectly black body, PB. Number three, coefficient of emission or emissivity. Okay, let us understand one by one. Emissive power, you know, मुझे एक बात बताओ. Every body possesses some heat energy. देखो आज हम लोग भी बुखार नहीं होता है तो कुछ temperature रहता ही अपना. ऐसा नहीं. खाली बुखार के time पे temperature बढ़ जाता है. When we are have fever. Right. Every body, you know, what it does, it emits heat to the surrounding. हम लोग क्या करते हैं? सराउंडिंग को हीट एमिट करते रहते अपनी बॉडी से, इसलिए हमको जरूरत पड़ती है हीट की. अगर हम लोग एमिटी करते जाए तो लास्ट में ठंडी हो जाएगी बॉडी, विल गो अप. ऑलराइट, तो एवरी बॉडी एमिट सम हीट. द एबिलिटी ऑफ अ बॉडी टू एमिट हीट इज कॉल्ड एमिसिव पावर, बट दिस इज नॉट द डेफिनेशन. हाउ मच एबल अ बॉडी इज टू एमिट. एमिट यानी क्या मालूम है? एमिट के तीन मतलब है. एक तो एमिट, emit equal to radiate, equal to give out. You know, all three being the same thing, but is not equal to transmit. ये बच्चे लोग बहुत confused होते हैं, उनको लगता है heat transmitted and heat emitted both are same. ऐसा नहीं है, ये किसी बुक में explain ही नहीं किया है. कहीं पे भी बच्चे को transmitted और बस सब याद हो जाता है, अच्छे marks भी आ जाते हैं. लेकिन बोलते हैं ना, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन हीट ट्रांसमिटेड एंड हीट एमिटेड, बोलते सेम है. नो, आई विल एक्सप्लेन यू. मैं थोड़ा एक्सप्लेनेशन के बाद मैं किसी एक बच्चे को पूछूंगा कि तुम बताओ क्या डिफरेंस है. ओके, जो मेरा बात सुनेगा ध्यान से वो मुझे आंसर देगा या देगी. ओके, एमिट. तो एबिलिटी ऑफ अ बॉडी टू एमिट द रेडिएंट हीट टू द सराउंडिंग इज कॉल्ड एमिसिव पावर, बट दैट इज नॉट द डेफिनेशन. डेफिनेशन इज बेस्ड ऑन दिस फॉर्मूला. Emissive power equal to, ये formula list में आएगा, Q upon AT. Q is what, you know? देखो emissive power के साथ Q है ना, इसलिए ये Q अभी heat incident नहीं है. हमने अभी अभी Q का क्या नाम लिया था? Amount of radiation, एक ही time, QA upon Q. That Q was heat incident on the body. But this Q is heat emitted by a body. Heat emitted. और रेडिएटेड और गिवन आउट. अब जो बोलना है वो बोल सकते हो. और गिवन आउट बाय टी इज नॉट, टी के साथ अगर क्यू है तो दैट इज हीट गिवन आउट. ए इज एरिया एंड टी इज टाइम. ए इज एरिया, टी इज टाइम. ओके, मुझे आंसर देना, मुझे आंसर फास्ट देना. विधि, व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर कैपिटल ई? विधि, व्हाट कौन है? What is Q in that? So Q is the emitted heat which is given out by the body. That is right. And what about A and T? Sir, A is area and T is time. That's right. Of course, definition. It is defined as emissive power ki definition. Emissive power. Amount of radiant heat emitted per unit area, per unit time from the surface of a body at a given temperature. From the surface of a body at a given temperature. For example, suppose ये body है, ये suppose 800 Kelvin पे थी और उसका मैंने 1 meter square लिया, कितना 1 meter square, और 1 second में देखा कि ये कितनी देर की वालों में 8 joule. तो इसका emissive power हो जाएगा, और emissive power हो जाएगा 8 joule per meter square per second. But this 8 joule is at what temperature? At 800 joule. अगर 800 का 1000 joule होगा, तो emissive power होगी change.
800 का 500 जूल होगा, एमिसिव पावर विल चेंज. तो एमिसिव पावर इज एट ए सर्टेन टेम्परेचर. टेम्परेचर ज्यादा तो एमिसिव पावर भी, टेम्परेचर ज्यादा तो सर्फेस ऑफ अ बॉडी एट अ गिवन टेम्परेचर, एट अ गिवन टेम्परेचर. चलो ये देखते देखते पूछता हूं मैं. ओके प्रिशा शेट्टी, व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर एमिसिव पावर? Hussain Dalginawal, what is the formula for MSU power? Sir, Q upon 80. Q upon 80, that's very good answer. Acha, koi mujhe batayega, what will be unit? What will be unit? Unit kya hoga iska? Heat ka unit hota hai joules. Area ka hota hai meter square. Samay ka hota hai second. And joule per second is also known as what? Joule per second is also known as what? Afif? Afif Sayed? Ushna? Vidhi? Joule per second is known as what? Aray, power yaar. Heat per unit time, work done per unit time is called power. So what is the unit joule per second ke badle? So what? That's right. What per meter square? All right. So, ye ho gaya MSU power. Okay. And now come to MSU power of perfectly black body. Remember, definition exactly same, but from a perfectly black body is called MSU power. Bas itna bolna hai. MSU AB ka matlab MSU power of a perfectly black body. कैपिटल ई का मतलब एमिसिव पावर ऑफ एनी अदर बॉडी. अब मुझे एक बात बताओ, किसका एमिसिव पावर ज्यादा होगा, ब्लैक बॉडी का या ऑर्डिनरी बॉडी का? कौन सी बॉडी विल एमिट मैक्सिमम हीट इफ बोथ आर एट द सेम टेम्परेचर? अपने ओन कॉमन सेंस से बोलो, चलेगा सर? ब्लैक बॉडी. ब्लैक बॉडी विल, अरे ब्लैक बॉडी एब्जॉर्बर है, बहुत अच्छा एब्जॉर्ब करता है. आई एम टॉकिंग ऑफ एमिटिंग. Which body will emit the maximum amount of heat? Black or ordinary? जो white होगी. मतलब जो ordinary body होगी वो ना. और कोई answer बोलो ना यार, कुछ तो बोलो, कोई भी बोलो चलेगा. कौन सी body ज्यादा heat देगी, black body देगी या ordinary body देगी surrounding को? सर black body. सर black देगी. Black देगी. अरे ब्लैक तो एब्जॉर्ब करती है बेटा, कैसे ब्लैक बोल रहे हो तो बताओ. चलो मेरे को आइडिया दो, व्हाई ब्लैक बॉडी विल गिव मोर हीट? हाँ बोलो बोलो अफीफ, व्हाई विल इट गिव मोर हीट? सर इट्स अब्सॉर्बिंग मोर हीट देन अ वाइट बॉडी, सो दैट्स व्हाई इट शुड एमिट मोर हीट. ब्यूटीफुल, आई लव द आंसर. ये लेट मी टेल यू, पिछले 10-20 साल में एक स्टूडेंट ये आंसर देता है, सबको लेता है. अरे एज फार एज एमिट करने की बात आएगी तो ब्लैक बॉडी थोड़ी एमिट करेगी, व्हाइट ब्लैक बॉडी तो एब्जॉर्ब करने वाली चीज है, वो एमिट नहीं करेगी. एमिट भी ज्यादा वो इसलिए करती है, क्यों? क्योंकि उसने एब्जॉर्ब भी ज्यादा किया था, इसलिए हीट तो उसके पास ज्यादा है. एग्जाम्पल देता हूं मैं. वेरी गुड आंसर अफीफ, आई लव योर आंसर. देखो सपोज एक ऑर्डिनरी बॉडी और ये परफेक्टली ब्लैक बॉडी, इसके ऊपर आई 100 जूल, इसके ऊपर भी आई 100 जूल, दोनों के ऊपर सेम जूल लिखी है. इसने सपोज 70 जूल एब्जॉर्ब किया, इसने कितना एब्जॉर्ब किया, इसने कितना एब्जॉर्ब किया? 98. परफेक्टली ब्लैक है. सो 98 जूल में कितना? 100. अब एमिट करने की बारी आई, यानी अब सराउंडिंग को देने की बारी आई, तो जिसके पास ज्यादा होगा वो एमिट भी ज्यादा करेगा ना. ये कड़का, इसने 30 जूल पहले ही खो दिए, तो ये एमिट क्या करेगा? इसलिए इट विल एमिट हीट, बट इट विल नॉट एमिट, दिस विल एमिट मोर हीट बिकॉज़ इट हैज एब्जॉर्ब्ड मोर हीट. इसलिए रिमेंबर, अ ब्लैक बॉडी इज नॉट ओनली अ गुड एमिटर, इट इज अ गुड, नॉट ओनली अ गुड एब्जॉर्बर, बट इट इज गुड एमिटर.
because it emits more, because it absorbs more, therefore it emits more to the surrounding. Best black body is the best emitter compared to any other body, provided the two bodies are at the same, anyone? Temperature. That's right. Provided the two bodies are at the same temperature. इसलिए मैं कभी कभी student को है ना ऐसा बोलता हूँ. All the students, you know, ये सब students, suppose ये अफीफ, ये कोनन कुरेशी, ये उष्णा, ये जीतू, ये मुर्तजा and दागिना. You serve all these should be like a perfectly black body. All of you. Now, Mulini sir, what you are talking about? Because whatever I speak, yahan se mere jo sound waves nikalte hain, yahan se jo mere sound waves nikalte hain, you assume that they are incident heat upon you. What you should do, if you are a perfectly black body, what you do? Mere jitne sound waves nikle, uska absorb kitna karoge aap log? 100%. 100% पूरा का पूरा 100% एब्जॉर्ब करोगे. सपोज देयर इज अ वन स्टूडेंट हु इज स्लीपिंग इन द मॉर्निंग तो उसके पास एब्जॉर्ब कितना होगा? उसके पास एब्जॉर्ब नहीं होगा. तो एमिट करने की बारी आएगी. जब एमिट करने की बारी आने, जब मैं क्वेश्चन पूछता हूँ बॉल तो जिन्होंने एब्जॉर्ब ज्यादा किया होगा वो एमिट करेंगे, फटाफट एमिट करेंगे, मेरे को आंसर देंगे सर ये. और ये जो सोने वाले बच्चे हैं, ये सोने वाले बच्चे ने एब्जॉर्ब नहीं किया था, इसलिए वो लोग एमिट भी नहीं कर पाएंगे. इसलिए ऑल द स्टूडेंट शुड बी लाइक अ, बताओ क्या बोलोगे इसके आगे? शुड बी लाइक अ ब्लैक बॉडी परफेक्टली ब्लैक बॉडी. शुड बी लाइक अ परफेक्टली ब्लैक बॉडी. ऑलराइट, तो इसको ध्यान में रखना. अब आता है coefficient of emission, emissivity. Remember, A ka formula tha QA by Q, R ka formula tha QR by Q, D ka formula tha QT by Q, but E ka formula QE by Q nahi hai. It is not this. It is definitely not this. E ka formula is E upon EB. एट, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है जो भूल जाते हैं. एक बात कोई बताएगा, व्हाट मस्ट बी डेफिनेशन ऑफ ई? अपने मन से रॉन्ग तो रॉन्ग, आई विल नॉट से एनीथिंग टू यू. इसकी डेफिनेशन कौन बोल सकता है? देख के इसको, है कोई माई का लाल? अरे बोलो ना बिंदा, ऊपर क्या एमिसिव पावर, नीचे एमिसिव पावर ऑफ परफेक्टली ब्लैक बॉडी बोल दो. और ये क्या है? कोएफिशिएंट ऑफ एमिशन. उसने बोल दे, कोई भी बोल दो, कोई भी. सर रेशियो ऑफ एमिसिव पावर ऑफ अ बॉडी एंड एमिसिव पावर ऑफ परफेक्टली ब्लैक बॉडी एट सेम टेम्परेचर. दैट्स इट. 100% राइट, 100% राइट. So that's what. So coefficient of emission is defined as the ratio of emissive power of a body to the emissive power of a perfectly black body at the same temperature. And remember, for a BBB, E equal to 1. क्योंकि ऊपर भी EB, नीचे भी EB. So for a perfectly, not only E is 1, even A is 1. ये ध्यान में रखना. A and E both are equal to 1. And what must be unit of छोटाई? छोटा ई का यूनिट क्या होगा? बोलो, छोटा ई का यूनिट क्या होगा? नो यूनिट. रेशियो सेम क्वांटिटीज, ऊपर भी एमिसिव पावर, नीचे भी एमिसिव पावर, इसलिए इट वोंट हैव एनी यूनिट एज सच. आई होप दैट्स क्लियर. नाउ इसके बाद हम लोग करेंगे एक थियरी व्हिच इज कॉल्ड प्रिवोस्ट थियरी ऑफ हीट एक्सचेंजेस. उसका मैंने आज सुबह मैंने फोटोग्राफ भेजा है, अभी मतलब थोड़ी देर पहले. हाँ, राइट डाउन, एक्सप्लेन प्रिवोस्ट थियरी ऑफ हीट एक्सचेंजेस. ये सब नोट्स कंप्लीट होनी चाहिए तो ही आपको मजा आएगा पढ़ाई करने में. खाली लेक्चर अटेंड किया, फोन के अंदर रखा, फोन गायब हो गया, फोन का डेटा उड़ गया,
बोलेंगे सर वो क्या हमने कॉपी नहीं किया था. नो यूज. आप इतना एक्चुअली इंटरेस्ट से जो पढ़ाई करेंगे ना, द वन हु विल टेक एंथुसियाज्म इंटरेस्ट, लेट मी राइट, अच्छे अच्छे डायग्राम बनाएगा खुद, उसको प्रॉपर समझ के लिखेगा, देन यू नो आई डोंट नो, ऐसे करना चाहिए पढ़ाई. प्योर थियोरी. सर आप कितना भी बोलो, आप कितना भी बोलो, हम लोग रात को जो धमाल करते हैं और सुबह नींद आती है जब आप आते हैं तो ऐसा मन करता है आप काय को पढ़ा रहे हैं, आपको अच्छा लगता है सब, हम लोग को मजा नहीं आता है. एम आई राइट जीतू? जीतू ओ जीतू. यस सर. एम आई राइट और रॉन्ग? सुना ही नहीं था क्या बोला मैंने इसलिए मालूम नहीं उसको. राइट और रॉन्ग? चलो एनीवे, नाउ प्रीवियस थियरी ऑफ हीट एक्सचेंजर्स. प्रीवियस नाम का एक साइंटिस्ट था, उसने कुछ अजीब सी थियरी दे दी. उसने क्या बोला मालूम है? ऑल बॉडीज एट ऑल टेम्परेचर अबव एब्सोल्यूट जीरो एमिट एंड एब्सॉर्ब हीट रेडिएशन साइमल्टेनियसली. एमिट भी करती है, एब्सॉर्ब भी करती है रेडिएशन साइमल्टेनियसली इन ऑल डायरेक्शंस एट ऑल टाइम्स. मतलब बेसिकली उसका कहना ये था कि चाहे कोई भी बॉडी हो, गर्म बॉडी हो, ठंडी बॉडी हो, कोई भी बॉडी हो, वो हीट एब्जॉर्ब भी करती और हीट एमिट भी करती. खाली एक कंडीशन है, उसका टेम्परेचर एब्सोल्यूट जीरो से ज्यादा होना चाहिए. सब बोले क्या पागल जैसी बात करता है, क्या हीट एब्जॉर्ब और एमिट दोनों करेंगे? क्योंकि हमारे दिमाग में यह है ना कि गर्म बॉडी होगी तो इट विल एमिट, ठंडी बॉडी होगी तो इट विल एब्जॉर्ब. लेकिन उसने बोला नो, गर्म हो या ठंडी हो कुछ भी हो, एब्जॉर्ब एमिट, एब्जॉर्ब एमिट, एब्जॉर्ब एमिट simultaneously. खाली एक ही कंडीशन है, टेम्परेचर हैज टू बी अबव व्हाट? एनीबडी? जीरो. अबव जीरो नहीं, अबव एब्सोल्यूट जीरो, मतलब -273 डिग्री सेंटीग्रेड से ज्यादा होना चाहिए. जीरो मत बोलना. ओके नाउ लेट अस अंडरस्टैंड व्हाट ही सेड. लोगों ने बोला अच्छा एक बात बता, एक हॉट बॉडी, यहां लिखता हूं हॉट बॉडी, एक है कोल्ड बॉडी और एक है ऐसी बॉडी जिसका टेम्परेचर ही सेम एज दैट ऑफ द सराउंडिंग, नाइदर हॉट नॉर कोल्ड बट अ बॉडी विच इज इन थर्मल इक्विलिब्रियम. तो ये लोग भी अगर एब्जॉर्ब एमिट साइमल्टेनियसली करेंगे तो प्रॉब्लम हो जाएगा फिर तो. तो बता, उसको पूछा प्रियोस को एक खोपचे में लेके गए और बोले बता हॉट बॉडी ठंडी क्यों होती, कोल्ड बॉडी गर्म क्यों होती, और क्यों ऐसी बॉडी जिसका टेम्परेचर सेम एज सराउंडिंग रहता है उसके टेम्परेचर में चेंज नहीं आता. किसको लेके गए, किसको गांव वाले लेके गए? अरे बोले ना, प्रीवस को लेके गए. कहां पे लेके गए? खोपचे में लेके गए. ये सब लिखना नहीं है, ऑप्शन और ध्यान से. हॉट बॉडी, बिकॉज हॉट बॉडी का मतलब क्या, जिसका टेम्परेचर इज सेम ग्रेटर देन दैट ऑफ द सराउंडिंग. व्हाट इज कोल्ड बॉडी? जिसका टेम्परेचर इज लेस देन दैट ऑफ द सराउंडिंग. एंड व्हाट इज द बॉडी व्हिच इज इन थर्मल इक्विलिब्रियम? उसका टेम्परेचर इज इक्वल टू दैट ऑफ द सराउंडिंग. ये डिफरेंस हो गया. हॉट कब बोलते हैं बॉडी को? जब उसका टेम्परेचर सराउंडिंग से ज्यादा. कोल्ड कब बोलते हैं? जब उसका टेम्परेचर सराउंडिंग से कम. और थर्मल इक्विलिब्रियम है बॉडी इक्वल. इसने क्या बोला, बीइंग हॉट इट विल एमिट मोर हीट, मीट एब्जॉर्ब तो करती है बट एमिट मोर हीट एंड एब्जॉर्ब्स लेस हीट फ्रॉम द सराउंडिंग एंड एब्जॉर्ब्स लेस हीट फ्रॉम, देयरफॉर नेट एक्सचेंज ऑफ हीट इज अवे फ्रॉम द बॉडी, नेट एक्सचेंज ऑफ द हीट इज अवे फ्रॉम द बॉडी, देयरफॉर देयर इज अ फॉल इन टेंपरेचर ऑफ द बॉडी. कंसीडर कोल्ड बॉडी, इवन दिस एमिट एंड एब्जॉर्ब, इवन दिस एमिट एंड एब्जॉर्ब बट बीइंग कोल्ड इट एब्जॉर्ब्स मोर हीट एंड एमिट्स लेस हीट एंड देयरफॉर नेट एक्सचेंज ऑफ हीट इज वेयर. क्या लिखू यहाँ पे, इधर अवे लिखा था. नेट एक्सचेंज ऑफ हीट इज वेयर, एनीवन? समझ ही नहीं आ रहा ऐसा लिखते. नेट एक्सचेंज ऑफ हीट ऑफ द बॉडी इज टुवर्ड्स द बॉडी, ऑलराइट, टुवर्ड्स द बॉडी एंड देयरफॉर देयर इज अ राइज इन टेम्परेचर. A body which is same as the temperature, same as the surrounding. Even this body absorbs and emits, but
being at the same temperature, whatever it absorbs, the same it emits, the same it emits. And therefore, there is no net exchange, no net exchange of heat between the body and the surrounding. And therefore, temperature of the body remains constant. Such a body is said to be in thermal equilibrium. Is body ko kya bolte hain hum log? As if body is in thermal equilibrium. Ek baar fir se bata. Dekho, hum log kehte hain Prevost theory of heat exchanges. As per which all bodies at all temperature above absolute zero emit and absorb heat radiations simultaneously in all directions at all times. Khali ek hi condition hai. Temperature has to be what? Anyone? Temperature has to be what? Above absolute zero. That's right. So, usne bola consider a hot body. A hot body is a body whose temperature is more than that of the surrounding. Even this body emits and absorbs. But being hot, it emits more heat. It absorbs less heat from the surrounding. Therefore, net exchange of heat is away from the body. And therefore, there is rise of temperature or fall of temperature. Hot body ka temperature is certain. Yeah, there is. Suppose pehle 100 degree centigrade pe tha. So after some time it will become more than 100 or less than 100. Less than because heat is going away from the body. Consider cold body. Even this body absorbs and emits, but being cold, what it does? Kya jyada kar raha hai? Jyada kya kar raha hai wo? Absorb more heat and emits less heat. Therefore, net exchange of heat is towards the body. Therefore, there is a rise in temperature of the body. Now, consider a body whose temperature is the same as that of the surrounding. Even this body emits and absorbs. But being at the same temperature, whatever amount of heat it emits, the same amount of heat it absorbs from the surrounding. Therefore, there is no net exchange of heat between the body and the surrounding. And such a body is said to be in thermal equilibrium with the surrounding. And hence, temperature of such a body remains. Anyone? Temperature of such a body remains? Same. Yeah, Ray, same. Yeah, constant. Jo bhi bolna. Okay, I would like Jitu, read out this. Jitu, ye pura Prevost theory padh dalo ek bar. Jor se. Haan, sir. Everybody says start this answer. So everybody emits and absorbs heat energy simultaneously at all temperature above absolute zero or at all times. Hot body, consider a hot body. Being hot is also absorb and emits heat, but being hot it emits more heat than what it absorbs, and therefore net flow of heat is always away from the body, and therefore temperature of the body falls. Cold body. Very good. Consider a cold body. Being cold, it also absorbs and emits heat.